घर से इतनी दूर आने के बाद भी वॉन्टोंग वाटरफॉल्स दूर से ही देखता रह गया। टाइम लिमिट की वजह से ये थेंजोल में मेरा आज आखिरी दिन था, इसीलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं निकल जाता हूँ तुइरीहियो वाटरफॉल्स की तरफ। सेकंड वाटरफॉल की एंट्रेंस में एक टूरिस्ट अंकल मिलते हैं जो मुझे बताते हैं कि वाटरफॉल सुंदर है, लेकिन वहाँ एक बोट राइड भी होगी, वो वाटरफॉल से और भी ज्यादा सुंदर है, जो कि स्टार्ट होगी एक वाटरफॉल के एंड पॉइंट से और एंड होगी दूसरे वाटरफॉल के स्टार्टिंग पॉइंट से। जस्ट लाइक डैश डैश डैश। कमेंट सेक्शन में अपनी फिलॉसफी या क्रिएटिविटी दिखाओ। खैर, मैं वाटरफॉल देखता हूँ जो कि बहुत सुंदर और अलग था, और उसके बाद स्टार्ट करता हूँ मैं अपनी बोट राइड। वेट, हरे भरे जंगल, परफेक्ट मौसम, पहाड़ और झरने, ये सब तो किसी भी जगह को सुंदर बनाते ही हैं, लेकिन ये बोट राइड, ओ भाई साहब। अपने ट्रैवल चैलेंज के बारे में मैंने सोचना छोड़ दिया और मैं बस खो गया कहीं इन जंगलों में। बोट राइड करके हम पहुंचते हैं एक झरने के स्टार्टिंग पॉइंट पे, जिसे बोट वाले भैया बड़े कैजुअली बताते हैं वॉन्टोंग वाटरफॉल, जिसे सुन के मेरा माइंड फ्लिप मार गया।